अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं सामा मुसाब आपका अपने यूट्यूब चैनल सामा मुसाब रेसिपी पे तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं चिकन यखनी पुलाव, जो बहुत ही मज़े की बनती है और बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो चलिए आइए देख लेते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो यहाँ सबसे पहले हम यखनी तैयार करेंगे। यखनी तैयार करने के लिए हमें चाहिए 1 किलो चिकन, 1 लहसुन, 2 प्याज, 1.5 इंच का टुकड़ा अदरक का, 9 छोटी इलायची, 2 बड़ी इलायची, 9 लौंग, 1.5 इंच दालचीनी का टुकड़ा, 3 तेज़पत्ते, 1 चम्मच कुटी हुई सौंफ, 1 चम्मच कुटा हुआ साबुत धनिया, नमक ज़ायके अनुसार, 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच कुटा हुआ ज़ीरा। साथ ही लेंगे चिकन को फ्राई करने के लिए 1 कप सरसों का तेल, 3 प्याज जिन्हें हमने बारीक बारीक काट लिया है, 4 तेज़पत्ते, 1 इंच टुकड़ा दालचीनी का, 7 छोटी इलायची जिन्हें हमने खोल लिया है, 3 छोटे चक्रफूल, 1 चम्मच कुटी हुई सौंफ, 1 चम्मच ज़ीरा, नमक ज़ायके अनुसार, 2 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, 3 मोटी हरी मिर्चें, 1 नींबू, 1 कप दही। बासमती चावल लिए हमने, आप सेला भी यूज़ कर सकते हैं, 6 से 7 कप, जिन्हें हमने 5 से 10 मिनट के लिए भिगो दिया था। तो चलिए दोस्तों बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हम कुकर यूज़ कर रहे हैं, आप पाउडर यूज़ कर सकते हैं। कुकर में सबसे पहले हम चिकन शामिल करेंगे, फिर शामिल करेंगे सब्जियाँ, प्याज, लहसुन अदरक। मसाले शामिल करेंगे तेज़पत्ता, दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, ज़ीरा, सौंफ, काली मिर्च, साबुत धनिया कुटा हुआ और नमक। शामिल करने के बाद इसमें हम पानी शामिल करेंगे। यहाँ पे हमने 4 कप पानी शामिल किया है, और या फिर आप इतना पानी शामिल करें कि चिकन बिल्कुल पानी में डूब जाए। शामिल करने के बाद अच्छी तरह से मिला देंगे ताकि चिकन बिल्कुल अच्छी तरह से नीचे बैठ जाए। अब गैस ऑन कर देंगे हाई फ्लेम पर, कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसे दम पे लगा देंगे। तो दोस्तों 1 सीटी आ चुकी थी और हमने गैस ऑफ कर दी और गैस भी निकल चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हम कुकर खोल कर देख लेते हैं कि यखनी कितनी तैयार हुई है। तो देखिए दोस्तों, यखनी बिल्कुल तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हैं। खुशबू भी अच्छी आ रही है और गोश्त भी काफ़ी गल चुका है, जितना हमें चाहिए था वैसे गल चुका है। हमने पूरा नहीं गलाया, सिर्फ इतना थोड़ा बहुत गलाया, ताकि क्योंकि ये चिकन का फ्राई भी होगा मसाले में। तो यहाँ पे हम चिकन को अलग कर देंगे और जो यखनी में मसाले हैं वो अलग कर देंगे। तो यहाँ पे हम एक अलग बर्तन लेंगे, भगोना ले रहे हैं और गैस ऑन करेंगे हाई फ्लेम पर। इसमें हम मसाला तैयार करेंगे। तो सबसे पहले तेल शामिल करेंगे। तेल अच्छी तरह से गर्म होने के बाद इसमें शामिल करेंगे प्याज और हल्का सा मिला देंगे और इनके हल्के से लाल होने तक वेट करेंगे। इस बात का ख्याल रखना है कि यहाँ पे हम बिरयानी तैयार नहीं करें, पुलाव तैयार करें। पुलाव के लिए ज़्यादा प्याज लाल नहीं चाहिए हमें, हल्के से लाल चाहिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हल्के से प्याज लाल होने लगे हैं। तो इसे हम इसमें शामिल करेंगे मसाले, ज़ीरा, सौंफ, छोटी इलायची, चक्रफूल, दालचीनी और तेज़पत्ता। डालने के बाद अच्छी तरह से मिलाएंगे और कुछ सेकंड के लिए मसालों को फ्राई करेंगे। हल्की सी खुशबू आने लगेगी तो इसमें हम शामिल करेंगे हम लहसुन अदरक का पेस्ट। थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे और अच्छी तरह से मिला देंगे और भुनाई करेंगे जब तक लहसुन अदरक का कच्चापन दूर ना हो जाए। कुछ सेकंड के लिए करेंगे, बहुत जल्दी मसाला भून जाता है। तो अब मसाला भूनने के बाद इसमें शामिल करेंगे चिकन। चिकन शामिल करने के बाद अच्छी तरह से मिला देंगे और साथ ही शामिल कर देंगे हरी मिर्च, नींबू और दही। शामिल करने के बाद अच्छी तरह से मिलाएंगे। तो देखिए दोस्तों, ये वही यखनी है जो हमने तैयार की थी और ये वो मसाले हैं जो इसमें हमने शामिल किए थे। इनको हमने अलग करना है, हमें ये नहीं चाहिए, हमें ये यखनी चाहिए थी। तो हमें अब ये यखनी हम इसमें शामिल कर देंगे। यखनी शामिल करने के बाद अच्छी तरह से मिला देंगे और ढक के रख देंगे जब तक इसमें एक जोश ना आ जाए। तो दोस्तों देखिए जोश आ चुका है। अब इसमें हम शामिल करेंगे चावल। चावल शामिल करने के बाद अच्छी तरह से फैला देंगे। फैलाने के बाद इसमें हम पानी शामिल करेंगे। आप चाहे इसमें नीम गर्म पानी में शामिल कर सकते हैं। पानी इतना शामिल करना है कि चावल अच्छी तरह से डूब जाएँ, या फिर आप कप के हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आप 5 कप लेते हैं तो 1.5 कप एक्स्ट्रा डलता है पानी। या फिर आप जो उंगली के पोहे होते हैं इसके 1.5 इंच चावल नीचे डूबे होने चाहिए। आप चेक करके उंगली डाल के देख सकते हैं कि पानी हमारे जो उंगली के पोहे हैं 1.5 इंच नीचे चावल होने चाहिए। तो हमारे अंदाजे से बिल्कुल सही है पानी, क्योंकि हमने कप के हिसाब से लिया है। जिस कप से हमने चावल लिए हैं उसी कप के हिसाब से हमने पानी लिया है।
या फिर आप जिस कप के हिसाब से चावल लेते हैं उसी कप के हिसाब से पानी शामिल करें। ये तरीका बिल्कुल सही रहता है कि अगर आपने 5 कप ली हैं तो आप 1.5 कप पानी एक्स्ट्रा डालें उसी कप के हिसाब से। अब इसमें हम शामिल करेंगे नमक। नमक शामिल करेंगे, नमक शामिल करने के बाद अच्छी तरह से मिला देंगे। मिलाने के बाद हम चख लेंगे पहले, क्योंकि इसमें जो चाहे बिरयानी हो या पुलाव हो, नमक चखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि नमक बिल्कुल हल्का सा ज़ुबान में कड़वा होना चाहिए, तभी बिल्कुल ही सही बैठता है सब। तो हमारे हिसाब से बिल्कुल सही है, कड़वाहट है, हल्की सी ज़ुबान पे लग रही है। अब इसे हम ढक के पकाएंगे यखनी के अच्छी तरह से हल्का सा खुशक होने तक। तो दोस्तों देखिए, हमने बीच बीच में चेक करते रहे और आप देख सकते हैं यखनी जो है बिल्कुल खुशक हो चुकी है, चावल बिल्कुल पक गए हैं। अब हम आपको देख लेते हैं, चेक कर लेते हैं कि नीचे कितना पानी है या नहीं। तो आप देख सकते हैं कि यखनी बिल्कुल खुशक हो चुकी है। अब यहाँ पे हम दम पे लगाएंगे। यखनी खुशक होने के बाद हल्का सा दम पे लगाना बहुत ज़रूरी है, इससे चावल खिले खिले भी रहते हैं और जो हल्की सी कसरत रह जाती है पानी की यखनी की, वो भी खुशक हो जाती है। तो यहाँ पे हम पहले उल्टा तवा रखेंगे हाई फ्लेम पर, इसको अच्छी तरह से पहले गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद अच्छी तरह से भुगोने को रख देंगे। भुगोने का जो ढक्कन है उस पर हम एक दस्तरखान जो कपड़ा जो आप यूज़ करते हैं किचन में उसे ढक दें, उसे अच्छी तरह से लपेट देंगे और ताकि ये दम पे आ सकें, और चारों तरफ से दबा देंगे ताकि चारों तरफ से इसकी भाप ना निकले। आप चाहे इसके ऊपर हो सके हल्की भारी चीज़ भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे हम 10 से 15 मिनट के लिए दम पे रखेंगे। 15 मिनट बहुत ज़रूरी है, 15 मिनट में बहुत अच्छे दम पे आ जाते हैं चावल। तो दोस्तों देखिए, हमने 15 मिनट के लिए चावल को दम पे रखा था, बिल्कुल तैयार है, पुलाव बिल्कुल तैयार है। अब हम चिकन पुलाव सर्व करेंगे। तो दोस्तों इस रेसिपी को खुद ट्राई कीजिए और हमें ज़रूर बताइए कैसी बनती है। अगर आपके पास इस रेसिपी के हवाले से कोई भी सवाल है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में जाकर पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बनाइए, खाइए, खिलाइए और खुश रहिए। अल्लाह हाफिज़।